ਗਿਆ ਸੀ ਪੱਲੇ ਅੱਟ ਕੇ ਬੇਬੇ ਜੀ ਦੇ ਮੂਰੇ ਹਾੜੇ ਕੱਟ ਕੇ सुनिया लेफरों ने ले ली एक टाइम वाली रोटी। दोस्तों नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। टेक्निकल ग्रुप में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जो कि नोवा का हेयर ड्रायर जो कि आपके सामने है। तो दोस्तों आपसे उम्मीद है कि आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो शॉर्ट बनाते हुए हम अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए जो कि आज ही मैंने मंगाया है अमेज़ॉन से, आज ही डिलीवर हुआ है 23 नवंबर 2018। ठीक है दोस्तों, तो इसकी प्राइस लगभग पड़ी है 429 रुपये की। ये COD था, अमेज़ॉन से मैंने मंगाया था। ठीक, और ये मेरा रहा बिल स्लिप, इसको मैं फाड़ के दिखाता हूँ आपको। पहले से मैंने थोड़ा बहुत अनबॉक्सिंग कर लिया क्योंकि मुझे डाउट था कि इसमें कुछ नहीं है, इसीलिए अब मैं इसको खोलने वाला हूँ। ये रहा मेरा बिल रिसिप्ट। तो देखिए मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन नहीं दिखेगा। ये देखिए, देखिए 429 रुपये की है। और जो कि हम या ना कि DSLR से बनाते हैं, ना कि कुछ और से वीडियो बनाते हैं। आई एम ए स्टूडेंट, मैं एक स्टूडेंट हूँ। ठीक है दोस्तों, और आपकी मदद से दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। करते हुए हम लोग फाइनली, इसमें तो कुछ है नहीं, मैंने निकाल लिया। इसको करते हैं साइड में और आ जाते हैं। ये रहा हमारा नोवा का जो कि हेयर ड्रायर फैशन क्वालिटी। इसमें डुअल वो दिया है, एक हीट का है और एक स्पीड का, फैन स्पीड का। इसमें कूल एंड हॉट सिस्टम भी दिया है। अब इसको हम फाइनली, ये नोवा हेयर ड्रायर पिंक का कलर, और मैं इसको खोलने वाला हूँ। ओपन करने से पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। फाइनली नोवा का, और इसमें कुछ नहीं है। इसको हम लोग करते हैं साइड में, और हम लोग लेते हैं इसको साइड में करते हैं। फाइनली ये हमारा निकल गया है। इसको करते हैं साइड, और ये इसके आगे का कैप दिया है जो कि हल्के में लेने के लिए। इसका ये यूज़र मैनुअल हेयर ड्रायर। ठीक है दोस्तों, और इसको हम करते हैं साइड में। ये रहा नोवा का आपका हेयर ड्रायर स्विच। इसमें डुअल स्पीड दिया है, ये फैन का है। ये ऑफ फर्स्ट सेकंड स्पीड, ऑफ फर्स्ट सेकंड। ओके, और इसकी ये पीछे की इंटीरियर दे सकते हैं। ये पीछे का लुक है, और ये नोवा ब्रांड का है, न्यू नोवा लिखा भी है। और ये बहुत वेट नहीं है, इसमें बहुत ही हल्का है जो कि हम आपको दिखा रहे हैं। और इसको फाइनली अब हम लोग चलते हैं इसकी, अभी हम आपको आवाज़ सुनाएंगे। खोलते हैं, और जो कि फाइनली जल्दी खुल गया। इसकी वायर की लेंथ है मैक्सिमम 1.5 सेंटीमीटर का है। ठीक है दोस्तों, और जो कि ये कैप, ये आगे का ये दिया है पतले में हवा निकालने के लिए। ठीक है दोस्तों, और हम इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो फाइनली हम चलते हैं इसको टेस्ट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, फाइनली हम आ जाते हैं। इसको लगाते हैं प्लग में, प्लग इन करके, और इसकी स्पीड हम दिखाते हैं। ये देखिए, स्पीड सुनते होंगे आप लोग। ये ऑफ हो गया। ये हीट डबल हीट, और ये
तो फाइनली हम लोग शॉर्ट करते हुए इस वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों। आ गए, ये रहा 9, ये स्पीड बटन। दोस्तों फिर से बता दे रहा हूँ कि ना कोई मैं DSLR से ना कोई ट्राइपॉड की हेल्प से मैं वीडियो बनाता हूँ। मैं ये वीडियो अपने हाथ में मोबाइल लेके बना रहा हूँ। इंशाल्लाह जल्दी मैं ट्राइपॉड लेने वाला हूँ, उसका भी अनबॉक्सिंग करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए गुड बाय। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Yeah!